अरे अरे बाप रे बाप, ये क्या है? अरे बाप रे, ये तो एक टायर लग रहा है। लेकिन आखिर ये किस गाड़ी का टायर है? अब जल्दी से ढूंढती हूँ कि ये टायर आखिर किस गाड़ी का है। अरे क्या ये इस पुरानी गाड़ी का है? अरे माँ नहीं, ये टायर तो बहुत छोटा है। अब इस साइकिल में चेक करती हूँ। अरे मम्मी रे, ये इसका भी नहीं लग रहा। अब इस छोटी साइकिल में ट्राई करती हूँ। अरे इसमें तो पहले से ही टायर लगे हुए हैं। अरे बाप रे, ये देखो, मुझे लगता है कि ये इसी कार का टायर होगा। और अगर ये इसी कार का हुआ तो आपको वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा। अब जल्दी से अपने इन गैजेट्स की मदद से इस टायर को लगाकर देखती हूँ। बाप रे बाप, ये टायर तो सच में इसी कार का निकला।